हेलो एवरीवन। तो आज आ गए ये एलजी का टॉप लोड वॉशिंग मशीन का कंप्लेन देखने के लिए, जो कि स्मार्ट इन्वर्टर 9 केजी में आ जाता है। इसका कंप्लेन जो है ये वॉश के टाइम में ठीक चल रहा है, स्पिन के टाइम में मतलब कपड़ा सुखाने के टाइम में बहुत ज़ोर का आवाज़ करता है और अचानक से बंद हो जाता है। तो हम लोगों ने सबसे पहले इसको स्पिन में ही डाल के ऑन किए हैं ताकि इसको चेक करेंगे कि क्या प्रॉब्लम है। स्पिन में डाल के चेक कर लिए हैं और इसको हम लोग पीछे का साइड का बैक पैनल को खोलेंगे ताकि चेक कर पाएँ कि क्या प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे थोड़ा सा साउंड ज़्यादा हो रहा है, इसका जो नॉर्मल साउंड होता है उससे बहुत ज़्यादा है। तो ये क्लच का साउंड हमको लग रहा है जो कि अब नॉर्मल है ही। और प्रॉब्लम जो है थोड़ा सा क्लच में ही लग रहा है, क्योंकि ये क्लच जो है बहुत हार्ड घूम रहा है, जो कि स्मूथली घूमना चाहिए। क्लच मोटर का चलते हुए स्पिन चलते हुए बहुत ज़ोर का आवाज़ कर रहा है। तो देखिए इसको हम लोगों ने जैसे ही पॉज़ किया है किस तरह से ये रिएक्ट कर रहा है, जो कि इतना ज़ोर का झटका नहीं होना चाहिए। जैसे ही पॉज़ करेंगे एकदम स्मूथली ऑफ होना चाहिए, लेकिन ये बहुत ज़ोर का झटका मार रहा है और मशीन अपना जगह से रिप्लेस हो जा रहा है, मतलब जगह चेंज कर ले रहा है पॉज़ होने पे। तो ये प्रॉब्लम है मेन, जो कि नहीं होना चाहिए। जो कि अगर ऐसा ही होगा तो पाइप वगैरह अगर ध्यान नहीं दिया तो पाइप वगैरह सारा कुछ खुल जाएगा, नल से टूट भी सकता है, डैमेज भी हो सकता है कुछ भी। तो इसका जो प्रॉब्लम कहाँ पे है वो हम लोगों ने देख लिया है, समझ आ गया ये क्लच का प्रॉब्लम है। और सबसे अफसोस का बात ये है कि ये अभी अभी 2 महीना पहले ही इसका वारंटी ख़त्म हुआ है। तो कस्टमर के लिए ये दुख भरी बात है। और ये क्लच का ही प्रॉब्लम है। देखिए इसका जो ड्रम का मूवमेंट है वो बहुत हार्ड हो गया है और इसका क्लच भी पूरा ढक हो गया है, जैसे कि ये देख सकते हैं आवाज़ जोर का कर रहा है। तो अभी हम लोग इसका क्लच को कर दिए हैं पेंडिंग, नया आएगा तो लगेगा।